अस्सलाम वालेकुम क्लास 10th, वेलकम टू द सेकंड लेक्चर ऑफ कंप्यूटर साइंस. इन दिस लेक्चर वी विल कंटिन्यू विद द टॉपिक विद द चैप्टर 2, दैट इज प्रोग्रामिंग इन सी. सो लेट्स बिगिन. टुडे आवर टॉपिक इज प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस. इन द लास्ट लेक्चर, इफ यू रिमेंबर, वी हैव डिस्कस्ड just the introduction of a programming and a programming language and semantic and syntax. Two topics we had discussed, semantic and syntax. Now our next topic is programming languages. Just repeat the definition of what is a programming languages. Just recall it. A programming language is a set of words, symbols, and codes that enable human to communicate with computers. Right? A programming language is a set of words, symbols, and codes that enable human to communicate with computers. It is near to human language, that is English. That's not necessary. We will discuss types of programming language, then you will come to know that which language is near to English language and which is not. Used to write different computer programs. Used to write different computer programs, obviously, as these are programming languages. So these are used to write different programs. Now, what are programs? Programs, you can understand it like this, that if you want to develop a game or develop an app, so you have to write a program to do that thing, right? For developing any kind of software, you have to write a program. These Windows, it is a system software. Windows is an operating system and it is a system software. It is also programmed in some programming languages. Each and every mouse movement and each and every action is written by a programmer. Understand? It is written by a programmer. So, computer program is used, programming language is used to write different computer programs. Now, what are the types of programming languages? There are 5 types of programming languages given in your book. Low-level languages. Low-level language are further divided into machine language and assembly language, then high level languages, which are also called HLLs, procedural languages, structured languages, and object oriented languages, which are also called OOPs. Let's just discuss low level languages. Now, what are low language level languages and what are their characteristics? Why these are used? These are near to computer language, that is binary language. You all know what are binary what is binary language. Binary language is the language of zeros and ones. So the computer program which is written in the low level language is basically written in the binary language or mnemonics. It is easy to understand for computer but not for humans, obviously. If it is written in the digital language, in the language of zeros and ones, it is very easy for a computer to understand it, that what do you want to do by computer. But it's very difficult for humans to write programs in it. Advantage of this is that it's require less storage and space. Its processing speed is less, right? It's not heavy for our disk space and for everything, for storage and for processing.
It's very light language. Obviously, it doesn't require any extra software or any extra app or any extra thing, because it is written already written in zeros and ones. तो extra तो कोई चीज़ हमें चाहिए ही नहीं जो कि हम computer को समझाएं कि हमने ये काम करवाना, ठीक है? तो इसकी जो the first thing of the first program low level language is machine language, which is purely written in zeros and ones. For example, if you want to write numbers in machine language, then how we can write it? We can write them like this, that if I want to write 0, if I want to write A, letters, it is a combination of letters and numbers. If I want to write A, that its code is 97 and that it is then translated in 11 tetra 0 1. So if you want to type A, it will be what? It will be written like this, 11 tetra 0 1. So letters are written in this form. If I want, I press A from my keyboard, what is operating system is getting? What? 11 00 001. आप कंप्यूटर को ये नहीं पता कि ए क्या चीज है, उसको ये पता है कि ये नंबर्स आए हैं मेरे पास. तो हम जब मशीन लैंग्वेज में प्रोग्राम लिखते हैं तो हम डायरेक्ट ये नंबर लिखते हैं. आपने ए लिखना है ना. फॉर एग्जाम्पल, आई वॉन्ट टू राइट अ लेटर ए, जी आई के आई. इफ आई वॉन्ट टू राइट जी आई के आई, हाउ कैन आई राइट दैट? आई राइट दैट इट बाय द कम्बिनेशन ऑफ दीज नंबर्स. एंड इफ आई वॉन्ट टू राइट ए बी सी, हाउ कैन राइट 11 00 001 फॉर ए, देन 11 00 010 फॉर बी, 11 00 011 फॉर सी. देन कंप्यूटर अंडरस्टैंड्स दैट यू वॉन्ट टू राइट ए बी सी इन स्मॉल लेटर्स. अंडरस्टैंड? सो In my machine language, when I write program and I want to write A, B, C, what I have to write? I have to write 11 tetra 01 for small A, 11 000 010 for small B, 11 000 011 for small C. For writing three letters only, three characters only, you have to write a code of whole line. एक पूरी लाइन आप लिख देंगे इतने डिजिट्स की, सिर्फ तीन करेक्टर्स को, तीन लेटर्स को प्रिंट करने के लिए. तो अगर आपको हंड्रेड्स ऑफ लाइन्स का प्रोग्राम लिखना पड़ जाए तो वो कितना लंबा हो जाएगा? नेक्स्ट थिंग इज असेंबली लैंग्वेज. असेंबली में लैंग्वेज का जो कोड है वो लिखा जाता है निमोनिक्स में. जो राइटिंग होती है इसकी कोड की, उसको हम कहते हैं निमोनिक. दैट इज द कम्बिनेशन ऑफ बाइनरी एंड ह्यूमन लैंग्वेज. वो बाइनरी और ह्यूमन लैंग्वेज का कम्बिनेशन है. दैट इज कम्बिनेशन ऑफ जीरोज एंड वंस एंड इंग्लिश लैंग्वेज. इन दोनों के कम्बिनेशन को हम क्या कहते हैं? निमोनिक्स. एक स्पेशल वर्ड है जो असेंबली लैंग्वेज की कोडिंग के लिए यूज होता है, उसको हम कहते हैं निमोनिक्स, राइट? इट आल्सो कम्स इन योर एमसीक्यूज मोस्ट ऑफ द टाइम्स. दैट इज कॉल्ड द लैंग्वेज ऑफ असेंबली लैंग्वेज. कोड ऑफ असेंबली लैंग्वेज इज रिटन इन व्हाट? इट इज रिटन इन निमोनिक्स एंड इट इज द कम्बिनेशन ऑफ बाइनरी एंड ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज. Assembler. Now, as it is some part of this language is written in English language, which is not understandable for computer, as computers understand zeros and ones. So there must be a translator. There must be a translator between the
interface of the programming language and the operating system. आप जो लिख रहे हैं उसकी इंटरफेस जो आपके सामने स्क्रीन है, जो आप प्रोग्राम लिख रहे हैं, जो आपको आंसर जिस समान में चाहिए उसके और जो कंप्यूटर का प्रोसेस ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके दरमियान एक ट्रांसलेटर होता है जो कि आपके प्रोग्राम को, आपकी कही हुई बात को कंप्यूटर की लैंग्वेज में और कंप्यूटर के प्रोग्राम को आपकी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है. सो दैट्स फीजिबल फॉर बोथ ऑफ देम यूजर एंड कंप्यूटर. ठीक है, अब जब ट्रांसलेट कर दिया उसको तो कंप्यूटर को भी बात समझ आ गई, आपके लिए भी लिखना आसान हो गया क्योंकि वो इंग्लिश लैंग्वेज का कम्बिनेशन था, आपके लिए भी लिखना आसान हो गया, कंपैरेटिवली इजी हो गया मशीन लैंग्वेज से इसको लिखना, और ट्रांसलेटर ने उसको ट्रांसलेट कर दिया जीरोस एंड वंस में, कंप्यूटर को भी आपकी बात समझ आ गई. अब कंप्यूटर ने जब उसको प्रोसेस करके प्रोग्राम को आपको जवाब दिया तो असेंबलर ने फिर दोबारा, असेंबली लैंग्वेज के ट्रांसलेटर का क्या नाम है, असेंबलर, असेंबलर ने फिर दोबारा उसे नमोनिक्स में ट्रांसलेट कर दिया. अब आपको जो उसका जो आपका रिक्वायर्ड रिजल्ट था वो आपको स्क्रीन पर नजर आ जाएगा, आइदर दीज आर नंबर्स और लेटर्स, वो आपको समझ आ जाएगा क्योंकि वो आपकी लैंग्वेज में आपको जवाब दिया गया. सो ट्रांसलेटर इज द मेन थिंग. अब लैंग्वेज में अगर ट्रांसलेटर नहीं होगा तो कंप्यूटर को आपकी बात समझ नहीं आएगी और आप अपना काम प्रोग्राम से नहीं करवा सकेंगे. ठीक है, नाउ दिस असेंबली लैंग्वेज इज बेटर देन मशीन लैंग्वेज बट डिफिकल्ट टू राइट लेंथी प्रोग्राम्स इन इट. इवन इसमें भी लेंथी प्रोग्राम्स का लिखना मुश्किल था बिकॉज इट इज कम्बिनेशन ऑफ इंग्लिश एंड बाइनरी लैंग्वेज. तो जब आपका प्रोग्राम बाइनरी लैंग्वेज इन्वॉल्व हो गई तो जो आपने एक लाइन का प्रोग्राम लिखना था नॉर्मली वो तीन से चार लाइन में चला जाएगा. तो जो अब आपको सॉफ्टवेयर लिखना होता है तो उसके लिए तो आपको हंड्रेड्स ऑफ लाइन कोड चाहिए, तो असेंबली लैंग्वेज में उसकी कोडिंग भी मुश्किल थी. पहले जब कंप्यूटर बनाया गया तो कौन सी लैंग्वेज थी, मशीन लैंग्वेज थी. उसके बाद जब उसमें काम करना मुश्किल हो गया तो असेंबली लैंग्वेज बनाएगी, और उसके बाद असेंबली लैंग्वेज में भी डेवलपर्स के लिए जैसे जैसे सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट बढ़ती गई प्रोग्रामिंग मुश्किल होती गई. तो फिर उसके बाद जो लैंग्वेजेस डेवलप की गई उन्हें हाई लेवल लैंग्वेजेस कहा जाता है. अब आप देखें कि जब प्रोग्राम लिखा जाता है असेंबली लैंग्वेज में, ठीक है, तो इस तरह की इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं. ये असेंबली लैंग्वेज के कोड का एक छोटा सा पार्ट है. हमने एक मूव की इंस्ट्रक्शन के लिए दो दफा उसको लिखा लाइन को, मतलब एक गो में हम काम नहीं करवा सकते थे. यहाँ तो दो लाइंस लिखी हुई हैं, तीन से चार लाइंस भी लिखी जाती थी, तो ये काफ़ी लेंथी काम था जो कि स्टूडेंट्स के लिए और जो आपके सॉफ्टवेयर डेवलपर्स हैं उनके लिए फिजिबल ऑब्वियसली नहीं था. तो इसकी रिप्लेसमेंट ज़रूरी थी, और इसकी रिप्लेसमेंट किससे की गई, इसकी रिप्लेसमेंट की गई हाई लेवल लैंग्वेजेस से. अब हाई लेवल लैंग्वेजेस क्या चीज़ें हैं जिन्हें हम HLLs भी कहते हैं. हाई लेवल लैंग्वेजेस इंग्लिश ओरिएंटेड लैंग्वेजेस हैं एंड दीज आर ऑब्वियसली देन अंडरस्टैंडेबल फॉर ह्यूमंस. अब ये इंग्लिश लैंग्वेज में है और ये ह्यूमंस के लिए अंडरस्टैंडेबल है. इंग्लिश लैंग्वेज में ह्यूमंस के लिए काम करना बहुत आसान है क्योंकि ये ह्यूमन लैंग्वेज है, समझ आती है, बोली जाती है. ठीक है, तो अगर आप इंग्लिश लैंग्वेज में कोई प्रोग्रामिंग कर रहे हैं तो दैट इज मच मच ईजियर फॉर यू रादर देन मशीन लैंग्वेज और असेंबली लैंग्वेज. उन दोनों से आसान है किस में काम करना, हाई लेवल लैंग्वेजेस में काम करना. इन लैंग्वेजेस में क्योंकि ये इंग्लिश ओरिएंटेड होती है इनमें ट्रांसलेटर यूज होते हैं, और दो तरह के ट्रांसलेटर यूज होते हैं, एक को कहा जाता है कंपाइलर और एक को कहा जाता है इंटरप्रेटर. कुछ लैंग्वेजेस कंपाइलर यूज करती हैं, कुछ लैंग्वेजेस इंटरप्रेटर यूज करती हैं. अब जो आपकी लैंग्वेजेस, कुछ लैंग्वेजेस जो
जो भी यूज करती है, कोई कंपाइलर यूज करती है, कोई इंटरप्रेटर यूज करती है, काम दोनों का एक ही है कि आपके इंग्लिश लैंग्वेज के और इंग्लिश लैंग्वेज ओरिएंटेड प्रोग्राम को चेंज करना है बाइनरी लैंग्वेज में, जीरोज और वंस की लैंग्वेज में। अब इसका एडवांटेज क्या हुआ, इसकी जो प्रोग्राम है उसको उसको लिखना आसान हो गया। ठीक है, इसके प्रोग्राम्स को लिखना आसान हो गया। अब इनके एग्जाम्पल्स क्या है, सी है, जावा है, पाइथन है। एक और चीज है एच एल एल्स की कि ये मशीन डिपेंडेंट नहीं है, ये मशीन इंडिपेंडेंट है। मशीन डिपेंडेंट होने का क्या मतलब है, या आपने जो प्रोग्राम मशीन लैंग्वेज में लिखा या जो आपने असेंबली लैंग्वेज में लिखा, वो जिस लैंग्वेज जिस कंप्यूटर के ऊपर आपने लिखा है वो उसी के ऊपर रन होगा, उसी के ऊपर आपको काम करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपने हाई लेवल लैंग्वेजेस में काम किया है, आपने एक पीसी के ऊपर प्रोग्राम बनाया है और आप उसको कहीं भी उठा के ले गए, वो चलेगा, वो काम करेगा, आपके रिक्वायर्ड रिजल्ट्स देगा। मतलब उसे उस स्पेशल मशीन की जरूरत नहीं है जिसके ऊपर उसको डेवलप किया गया है। तो हम कहते हैं कि हाई लेवल लैंग्वेजेस आर मशीन इंडिपेंडेंट। ठीक है, इसकी डिटेल्ड जो करेक्टरिस्टिक्स हैं वो आपके बुक में मौजूद हैं, चैप्टर नंबर 2 में आप इनको पढ़ सकते हैं और वहां से इनको याद कर सकते हैं। आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग यू ऑल दिस। ठीक है, आपने जितना भी हाय अब मैंने जो आपको पढ़ाया है वो आपको इजीली आपके बुक में से मिल जाएगा। ये जस्ट एक टॉपिक का कुछ पार्ट है और जो आपकी अभी जो आपकी हाई लेवल लैंग्वेजेस हैं, हमने उसी में से एक लैंग्वेज सी लैंग्वेज को फर्दर प्रोग्रामिंग में इसी बुक के अंदर डिस्कस भी करना है। तो आपको प्रोग्रामिंग का आइडिया भी हो जाएगा और जो एक लैंग्वेज है कि हाई लेवल लैंग्वेज क्या होती है उससे भी आपको आपका इंट्रोडक्शन हो जाएगा। ठीक है, थैंक यू फॉर हेयरिंग लेक्चर एंड आई मस्ट से दिस दैट काइंडली रीड योर बुक थॉरली एंड यूज द इंफॉर्मेशन गिवन योर इन योर बुक एंड इन योर लैंग्वेज इन दिस लेक्चर टू सॉल्व योर बुकलेट। डू नॉट यूज गाइड्स और एनी हेल्पिंग मटीरियल, यूज योर ओन ब्रेन, अपना काम करने की कोशिश करें। फिर जब हम कॉलेज में मिलेंगे, स्कूल में मिलेंगे, तो जो आपकी गलतियां होंगी उन्हें मैं ठीक कर दूंगी। लेकिन अगर यहाँ से आपने हेल्पिंग मटीरियल ले लिया तो गाइड में बाज़ूकात बहुत ज़्यादा गलतियाँ भी होती हैं। तो आई रिकमेंड यू टू नॉट फॉलो देम, कोई इतने बड़ा काम नहीं है। आप चैप्टर के अंदर से क्वेश्चंस के आंसर्स बनाएं और उनको लिखें, एक नोटबुक के ऊपर लिखें ताकि आपको याद करना आसान हो जाए। ठीक है, इफ़ यू फॉलो माई इंस्ट्रक्शंस दैट विल बी ईजियर फॉर यू टू लर्न प्रोग्रामिंग। ओके, सो थैंक यू फॉर दिस लेक्चर।